हेलो दोस्तों, मैं हूँ विशाल और मैं आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों, अगर आप व्हाट्सअप वीडियो कॉल कर रहे हो, ऑडियो कॉल कर रहे हैं, तो उसमें क्या हो रहा है कि वॉइस आवाज़ नहीं आ रही दोस्तों। एंड वीडियो कॉल में, ऑडियो कॉल में आवाज़ नहीं आ पा रही है, अपनी आवाज़ ना जा पा रही है। तो इस प्रॉब्लम कैसे फिक्स आउट करें, कैसे सॉल्व करें, आज की वीडियो में एंड तक बने रहना है। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना। चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। जैसे कि आप व्हाट्सएप पे वीडियो ऑडियो कॉल कर रहे हो, तो यहाँ पर आवाज़ आ नहीं रही, जा नहीं रही, तो इसको लाइक कैसे एंड ठीक कैसे करें। तो सबसे पहले करना क्या है, यहाँ से आपको पे होना है। आपको यहाँ पर थ्री लाइट डॉट का ऑप्शन देखने को मिलता है, इस पर क्लिक करना है। सेटिंग पे जाना है, नीचे कोने पे सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर नोटिफिकेशन में जाना है। इस नोटिफिकेशन में जाओगे आप, तो यहाँ पर आपको यहाँ पर एक तो है कॉल्स रिक्स, इसको क्लासिक पे रहने देना है और ऐसे करके आपको यहाँ से बैक होना है। सिंपली बैक होने के बाद दोस्तों आपको सेटिंग में जाना है। मोबाइल की सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन आता है, इस पर क्लिक करोगे आप। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको मैनेजमेंट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों ऑप्शन मिलते हैं आपको दो। एक तो सर्च बार में ये वाला, यहाँ पर व्हाट्सअप आप सर्च कर सकते हैं इस तरह से। एक आपको ऑप्शन मिलता है, स्क्रॉल डाउन करके आप व्हाट्सअप को देख सकते हैं, जैसे मैंने ये बताया आपको। जैसे ही व्हाट्सअप आ चुका है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक कर लेने के बाद में दोस्तों परमिशन का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर नीचे की ओर स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर माइक्रोफोन, इसकी वजह से दोस्तों आपको यहाँ पर आवाज़ नहीं आ पा रही है दोस्तों। जैसे कि आप वीडियो ऑडियो कॉल कर रहे हो, तो इसको कर लेना है अलाउ, डोंट अलाउ रहो तो एड म्यूजिक एंड ऑडियो को भी कर लेना है। इतना करने के बाद दोस्तों आपकी प्रॉब्लम फिक्स आउट हो जाएगी एंड सॉल्व हो जाएगी। फिर यहाँ से पे करते हैं। पे करने के बाद दोस्तों स्टोरेज पे जाके क्लियर कैच कर लेते हैं। क्लियर रिटर्न नहीं करना है दोस्तों, इतना करने के बाद फुल स्टॉप कर लेते हैं। फुल स्टॉप करोगे, इसके बाद में इतना करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ से बैकग्राउंड को रिमूव कर देना है और आपको एक बार कॉल लगा के, वीडियो कॉल ऑडियो कॉल लगा के ट्राई अगेन करना है। आपकी प्रॉब्लम फिक्स आउट हो जाएगी एंड सॉल्व हो जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ मेरी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो समाप्त होती है।